अस्सलाम वालेकुम, मेरे चैनल पर आप सभी को खुशामदीद। आज जो वीडियो है ना आपके लिए रेसिपी ये इतनी ज़बरदस्त है ना कि आपने बना ली ना तो आपने बस दुआएं देनी है। जिनको रहता है मसले मसाइल, एलर्जी, नज़ला, खांसी, ज़ुकाम, काली खांसी और अस्थमा के पेशेंट तक के लिए ये दवाई क्या समझ लें, ये एक फार्मूला है। और ऐसी कैंडीज़ बना के आप बच्चों को भी खिलाएं, कुछ भी मसला नहीं होने वाला। इतनी ज़बरदस्त दवाई है, ये मैं पर्सनली यूज़ करती हूँ। मुझे इतनी ज़बरदस्त एलर्जी थी कि मुझे डॉक्टर ने एक पर्टिकुलर टैबलेट कही हुई थी, लेकिन इसको यूज़ करने से मेरी वो छूट गई। तो जनाब ये आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत पुरानी दादी अम्मा नानी की मेरी ये रेसिपी है, मैं आप लोगों के साथ ही शेयर कर रही हूँ। लाज़मी से बनाइएगा और ये बहुत अच्छे से घर में ही रखे हुए इंग्रेडिएंट्स के साथ रेडी हो जाएगी। तो आपको क्या-क्या चीज़ें लेनी है, इसमें बहुत सारी चीज़ें मैं आपको इम्पोर्टेंट बताने वाली हूँ। तो आपने वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना। अल्लाह पाक सबके लिए आसानियाँ पैदा फ़रमाए। तो आपने क्या करना है, जो है जनाब 150 ग्राम आपने लेनी है, जो है ना वो अदरक लेनी है, बिल्कुल फ्रेश लेनी है तीनों चीज़ें। और ले लेना है ये जो है ना एक अदद जो है वो 3 से 4 इंच की ये कच्ची हल्दी है, पीली वाली जो मैंने आपको इशारे से दिखाई। और वो जो मैंने आपको दिखाया प्लेट में सब कुछ, वो मैंने सूप बनाया था, उसको भी आप लोग देखिएगा। बहुत हेल्दी सूप, उसमें डालने के लिए मैंने वो चीज़ें रेडी की थी। आमले लेने हैं आपने फ्रेश 3 अदद। तो आमले सर्दियों में ही आते हैं, तो अभी सर्दियाँ जाने से पहले आप ये रेसिपी बना लीजिए ताकि पूरा साल आप इसको यूज़ कर लें। अब मैं आयरन नहीं लेडी नहीं हूँ, कभी आप समझें जो है अल्लाह गरम उठा के इधर कर दिया। असल में मैंने अभी उठा गरम किया, अभी रखा था तो ये इतना गरम नहीं था, तो मैंने कहा ये एडजस्ट नहीं हो रहा, बिल्कुल सेंटर में रख देती हूँ। अब आपने क्या करना है, इन तीनों चीज़ों को धो लेना है, साफ़ कर लेना है। उसके बाद आपने इनको रोस्ट करना है, जला लेना है, ठीक है। हल्का-हल्का जलाएँगे इसे। देखिए तीनों चीज़ें ऐसी हैं कि इम्यूनिटी बूस्टर हैं ये आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेंगी, क्योंकि हमारी इम्यूनिटी वीक होती है तभी हमें ये मसले मसाइल होते हैं, बच्चों को होते हैं कि सर्दी होती है, जब गर्मी आती है तब मसला होना शुरू हो जाता है, एलर्जी होना शुरू हो जाती है। और पाकिस्तान में स्पेशली कराची में तो इतनी पोल्यूशन है कि यहाँ डस्ट से बहुत ज़्यादा लोग, हर दूसरे बंदे को, डॉक्टर ने मुझे भी बताया कि उन्हें हर दूसरे बंदे को जो है ना एलर्जी है। तो ये जो बना रहे हैं ना हम अपना एक होम रेमेडी बना रहे हैं, ये इतनी ज़बरदस्त है, ये आप किसी भी सीज़न में खाएँ कोई मसला नहीं होगा। और बच्चे बूढ़े जवान कोई भी इसे खाओ, किस तरह खाएँगे मैं आपको बताऊँगी। और आप इसे स्टोर कर सकते हो पूरा साल, अच्छी फ्रेश चीज़ें यूज़ कीजिएगा, पूरा साल आप इसे स्टोर कर सकते हो, या साल में आप 2 बार बना लीजिए। कहाँ से आपको आमले मिल जाएँगे वो भी मैं आपको वीडियो में बताती हूँ, ठीक है। तो ये आपने इनको जला लेना है। और दूसरी अहम बात आपने इस रेसिपी के लिए ये नोट करनी है कि आपने जो है ना इन से तीनों चीज़ों को फ्रेश यूज़ करना है। मतलब कि जिस दिन आप लेकर आते हो कोशिश कीजिए उसी दिन बना लीजिए, या एक दिन चलें अगर आप का बैलेंस हो कर लें कि एक चलें अगले दिन बना लें, लेकिन इसे फ्रिज में रखा कर कई दिन तक फिर नहीं बनाइएगा, वरना इसकी अफ़ादियत ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। अब आपने क्या करना है, जब ये हल्की सी ठंडी हो जाए कि आपके हाथ ना जलें, बस आपने ना इसको छील लेना। अब देखें मैंने जो है इतनी मेहनत से वीडियो बनाई, इतनी मेहनत से ही मैं बनाती भी हूँ। ये मैं सिल पर पीस रही हूँ। अब ऐसा नहीं है कि वो नहीं है मेरे पास मिक्सी या चॉपर, वो किस लिए पीस रही हूँ, तीनों चीज़ों को आपने पीस लेना है बिल्कुल बारीक। पहली बात तो ये कि सिल पे बहुत बारीक पिसता है। दूसरी इम्पोर्टेंट सबसे जो बात है ना, बारीक पिस तो उसमें भी जाएगा मिक्सी में, लेकिन ये इसलिए मैंने पीसा है कि देखें इसमें पानी नहीं है, इसमें ज़रा एक बूंद भी मुझे पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। सिल को धोया, खुश्क किया, ठीक है, और फिर मैंने इसको पीस लिया। तो इसके बाद आपने पैन लेना है, नॉन स्टिक है तो बेहतरीन बात है, अदरवाइज़ ऐसा मोटा पैन लीजिएगा जिसकी नीचे की सरफेस जो है ना थोड़ी सी भारी हो। उसमें डालना है आपने ये तीनों चीज़ों का मिक्सचर, और आपने डालना है 1 टेबल स्पून देसी घी है मेरे पास, मैं वही डाल रही हूँ। उसकी भी वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर बस जल्द करने वाली हूँ, ठीक है, कि आप फ्री में कैसे ढेर सारा देसी घी बना सकते हो। अब आपने क्या करना है, इसको डालकर आपने चलाते रहना है। आँच देखें बिल्कुल हल्की रखिएगा, तेज़ आँच बिल्कुल नहीं कीजिएगा। ऑलरेडी अदरक कड़वी होती है, ठीक है, तो इसका जायका जो है वो, अगर आपने आँच तेज़ करके इसको चलाया, भूना, तो ये जो है ना वो हो जाएगा, यानी कि इसमें यानी ब्राउन होगा, जलेगा और कड़वाहट आएगी, ठीक है। अब ये देखिए बस 1 टेबल स्पून इसमें हमने वो डाला था,
और जो है ये अच्छे से मज़ीद ड्राई हो जाए, इतनी कंडीशन में आ जाए कि ड्राई हो जाए। अगर आप मिक्सी में पीस रहे हो, चॉपर में पीस रहे हो ना, तो आपको पानी डालना पड़ेगा, फिर टाइम ज़्यादा लगेगा। तो ये चीज़ें बस ख़याल रख लीजिएगा बस। और देखें कितना बारीक हलवे जैसा लग रहा है, ठीक है। बस आपने क्या करना है, इसको इतना आपने कर लेना है। अब मैंने लिया है यहाँ पर गुड़। सर्दियों में गुड़ बहुत अच्छी आती है, अगर आप गाँव से गुड़ मंगवा लें तो क्या ही बात है। तो कोशिश कीजिएगा अच्छा सा सफ़ेद वाला, ब्राउन वाला गुड़ यूज़ करना है इसके अंदर। तो मैं डेले जो होते हैं ना बड़े-बड़े, वो वाला गुड़ है लिया था मैंने। और ये बहुत अच्छे से स्टोर से लिया था, नाम नहीं ले सकती वरना स्ट्राइक आ जाएगी चैनल पे ठीक है। तो आपने क्या करना है, मैंने उसको जो है ना बारीक-बारीक चॉप कर लिया। इतना वैसा नहीं था कि ना चॉप हो, तो हो गया आसानी से। तो कोशिश कीजिएगा ये इस तरह वाला ही ले लें। और जो बुरादा मिल रहा होता है ना, वो ना लें, क्योंकि उस बुरादे में जो है लकड़ी के, मैंने खुद जो है ना छोटे-छोटे बारीक-बारीक ज़र्रात देखे। और वो जो है ना खाने में भी पता चलते हैं, और जब उसको गौर से देखो ना, आप छानो, तो पता चल जाता है कि इसके अंदर मिक्सिंग हुई हुई है कुछ। तो वो इतना अच्छा नहीं होता। और बाकी आप लोग देख के अपने हिसाब से देख लीजिएगा जो आपको बेहतर लगे। तो इतना ज़बरदस्त सा इसका कलर आएगा। और ये जैसे ब्राउन सा कलर आया ना, अगर आपने वो वाला डाला ना, बिल्कुल कालू कलूटा कलर आ जाएगा। अब आपने इसको इतना पकाना है, बस ये गुड़ घुल जाएगा। और हमने इसमें डालेंगे मज़ीद 1-2 इंग्रीडिएंट्स और डालेंगे। अब आपने इसमें 1 चुटकी जो है ना अजवाइन हाथों पर मसल कर 1 चुटकी बस लेनी है, ज़्यादा नहीं डालेंगे, वो डालेंगे इसके अंदर। और जो है हाफ़ टी स्पून आपने इसमें डालनी है सफ़ेद वाली दक्कनी मिर्च का पाउडर, ठीक है। दक्कनी मिर्च डालिएगा, नहीं हो तो चलें काली मिर्च डाल लीजिएगा, लेकिन दक्कनी मिर्च उससे भी ज़्यादा अच्छा काम करती है हमारे इन चीज़ों के मसले मसाइल के लिए। तो ये ज़बरदस्त हमारा रेडी हो गया। और गुड़ कितना डलेगा वो भी मैं आपको बताती हूँ। आपकी सारी चीज़ें अगर का हिसाब बन रहा है, अगर 300 ग्राम बन रहा है ना, तो आपने जो है वो 300 ही ग्राम आपने गुड़ लेना है, या 1 पाव के करीब आपने गुड़ लेना है, ठीक है। इस तरह से सारा हिसाब बनाकर आपने इसको रेडी करना है, ठीक है। अब ये डाल दी हैं मैंने चीज़ें, बस मिक्स करूँगी। और बस ये गुड़ जो है इसको आप चाहे ढक दें या ख़ुद ही मेल्ट होके गुड़ बिल्कुल एक जान हो जाएगा, ठीक है। और मैं आगे आपको दिखाती हूँ। आप इसे स्टोर कर सकते हो 1-2 महीने के लिए। और अगर आप इसे परात पे बिछाकर 1-2 दिन हवा में रख दो, तो ये फ़ौरन से ड्राई और वैसे ही ड्राई फॉर्म में आना शुरू हो जाएगा। इसलिए इसे बोतल में आपने बिल्कुल नहीं डालना है, बोतल में डालेंगे ये मज़ीद जमेगा। और जो है ना फिर निकालना मुश्किल हो जाएगा, टूट जाएगी बोतल, और आपको भी मतलब कि मेहनत बर्बाद हो जाएगी। क्योंकि ये इतनी देखिए ना इतनी मेहनत से बना है, तो मेहनत का जो है ना अल्लाह पाक सिला ज़रूर देते हैं। तो ये जनाब हमारा रेडी हो गया। अब आपने खाना किस तरह से इसे देखें, जिनको मसला मसाइल होता है कि हम ये है हुआ है कि मुझे एलर्जी है, तो मैं तो नहीं भी होती ना तभी भी बीच में 1 आध दिन खा लेती हूँ। तो अब मैं बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, मेरी सारी जो है वो कोई मुझे टैबलेट अब लेनी नहीं पड़ती, ठीक है। अब जो है ना अब खाँसी हो रही है तो आपने ज़्यादा हो रही है तो 2 टाइम ले लीजिएगा। कितना लेना है, एक आपने बिल्कुल छोटा वाला बच्चों का जो चमचा होता है ना, जो छोटा चमचा होता है, उसका आधे का भी आधी लेनी है आपने, सही है। ये आगे मैंने बच्चों के लिए जैसे बना लें आप लोग कैंडी, पिसी हुई या आइसिंग शुगर लेकर आपने जो इसको छोटी-छोटी ये पीसेस रख के ना, और इसको ये हाथ में इस तरह से आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। और आप इसे इस तरह से कोट कीजिए और बच्चों को आप इस तरह से दे सकते हो। लेकिन ये क्वांटिटी आपने इसकी भी आधी कर देनी है, ठीक है। और 2 टाइम आपने इसको दे दें। अगर ज़्यादा मसला है कि एलर्जी हो रही है, खाँसी हो रही है और नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो रहा है, और अस्थमा वगैरह क्या मसला है, तो आप ये इसे इस तरह से दे दीजिए, ठीक है। इसमें हल्दी है, देखें हल्दी का कलर कितना स्ट्रॉन्ग आ रहा है, ये हल्दी ही आपने यूज़ करनी है। और अब तो आराम से सब्ज़ी वालों की दुकानों पर ये हल्दी मिल जाती है। तो वीडियो यकीनन आपको अच्छी लगी होगी, क्योंकि बहुत अफ़ादियतफुल मैंने आपके साथ ये शेयरिंग करी है। तो लाज़मी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और कुछ भी पूछना हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। बेहतरीन सी वीडियो मेरे चैनल पर मौजूद है, आप लोग देखिए और एंजॉय कीजिए। और इसका फ़ीडबैक लाज़मी दीजिएगा कितनी खानी है। हाँ, प्रेग्नेंट वुमेन हैं या जिनको ब्लड प्रेशर और शुगर का मसला है ना, वो लोग यूज़ नहीं कीजिएगा। अपने डॉक्टर को सारे इंग्रीडिएंट्स के बताकर फिर आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
तो कंप्लीट वीडियो देखिएगा, देख लिया आपने, और ये अगर इस तरह से हो रहे हैं तो आप इनको हटा दीजिएगा। अपनी ढेर सारी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह पाक सबको अपनी ज़बान में रखे। अल्लाह हाफ़िज़।